Hi everyone, this is Anshu. I'm a final year student of BBA in Xavier's Ranchi. So today I'm going to talk about the admission process of BBA in Xavier's Ranchi. So first of all, there's an entrance examination. For entrance examination, you need to prepare general aptitude, English, business studies and general knowledge. So for general aptitude, you need to prepare on topics such as profit and loss, ratio and proportion, permutation and combination, probability, time work, time speed and distance, problems on trains, problems on boats and streams. You can prepare it from any book. If you have R.S. Agarwal arithmetic aptitude book, go for it. If not, then go for any book for the aptitude. The difficulty level is easy to moderate, so you can easily qualify it. Now coming towards the English section. There are few questions such as synonyms, antonyms, then fill in the blanks, basic comprehension and basic grammar. English section is not too difficult, it's easy. Now coming to the business studies section. So you have few questions from the business studies. For that you can go for class 11th and 12th NCERT business studies book. Just have a strong idea of both the books of 11th and 12th. Now coming towards the general knowledge. So you have to be aware of the current affairs. Like when I was giving entrance, there was questions like which is the largest river or who won the IPL, and now there are some other business related questions like who is the owner of Paytm, then what is the logo of BMW. So there are some business general knowledge, you have to prepare that. Now after qualifying the entrance examination, you are qualified for the second round, that is the interview round. So the most important thing in interview is you have to be in formals. For the guys, you need to be in proper formal pant, formal shirt, formal shoes. And for girls, you can go for any. Like you can go for formal shirt, formal pant, formal shoes, or just a plain kurti and flats. Now the questions which are asked, like if you are from a commerce background, so the questions are first the general questions like tell me about yourself, why BBA, why Xavier's. Now few questions are from the academic session, like some of the questions are from accountancy, the basic questions, what is an asset, what is a liability, define bills receivable, tell me about GST. And the our time, the most frequent question was tell me the golden rule of accountancy. Other than accountancy, there are questions from the business studies as well as economics. And if you are from a science background, so the most frequent question asked was why are you coming to the commerce stream from the science stream? Why are you choosing BBA? Why are you not going for engineering, medical or BSc, etc.? So you have to prepare questions, answers to questions like this and prepare more. Now the one tip I would like to give you for the interview round is please do not bluff. Be confident. Like if you don't know the answer of few questions or if you're not sure about it, just tell them politely that sorry sir, sorry ma'am, at this moment I'm unable to answer this question. That's it. Be confident. Focus on your communication skills. Prepare well for the entrance and interview. All the best. Thank you. Hi everyone. Mera naam Om Prakash Singh hai. Main BBA ka third year student hoon St. Xavier's College Ranchi mein. Aur aap yahan pe janne aaye hain ki BBA mein admission lena hai to kya procedures hai. To main aapko bata doon ki BBA या बी सेंट जेवियर्स कॉलेज का कोई भी डिपार्टमेंट में एडमिशन लेने का दो तरीका है. एक तो आपको मेरिट के बेसिस पे एडमिशन मिलता है और दूसरा किसी के थ्रू आप जैक लगाकर किसी को डोनेशन देकर पैसा देकर आप एडमिशन ले सकते हैं. तो जहाँ तक मेरे को पता है कि आप मेरिट के बेसिस पे एडमिशन लेने के लिए पता करने के लिए आए हैं कि कैसे लें. तो मेरिट के बेसिस पे एडमिशन लेने का दो स्टेज है बीबीए में. पहले आपको एंट्रेंस टेस्ट क्लियर करना होता है और उसके बाद आपका इंटरव्यू होता है, और उसमें अगर हो जाता है दोनों में तब जाकर आपका एडमिशन होता है. तो पहले एंट्रेंस टेस्ट के बारे में बता देता हूँ कि एंट्रेंस टेस्ट में क्या क्या आता है और क्या पढ़ना होगा आपको. तो एंट्रेंस टेस्ट में आपका मैथ से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, इंग्लिश भी होगा, उसमें लॉजिकल रीजनिंग भी होगा, और कभी कभी आपका जनरल नॉलेज से भी क्वेश्चंस आता है. तो मैथ्स में अगर आप बीबीए कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि मैथ्स जो भी होगा वो उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस होगा. तो बीबीए बिजनेस से रिलेटेड है तो आपको बिजनेस से रिलेटेड मैथ्स जो भी है वहीं आएगा, जैसे कि परसेंटेज, प्रॉफिट एंड लॉस, टाइम एंड वर्क,
टाइम एंड वर्क, जैसे कि अगर 5 लोग मिलके काम कर रहा है इतना दिन में, तो 10 लोग मिलके कितना दिन में करेगा, इस टाइप का जो क्वेश्चंस होता है वैसा क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर ले आप। प्रॉफिट एंड लॉस हो चुका है, फिर आपका हो गया स्पीड डिस्टेंस टाइम का क्वेश्चन, जैसे कि अगर 400 मीटर का ट्रेन है और 10 मीटर का प्लेटफॉर्म को वो कितना देर में क्रॉस करेगा, या एक पोल को कितना देर में क्रॉस करेगा, या दो ट्रेन सामने से आ रहा है तो वो एक दूसरे को कितना देर में क्रॉस करेगा, उस टाइप का जो क्वेश्चंस होता है वैसा क्वेश्चंस आता है। रेशियो से भी क्वेश्चंस आएगा, फिर आपका नंबर सिस्टम से भी क्वेश्चंस आ सकता है, जैसे कि सर्च इंडिसेस को सिंप्लीफाई करना, जो ऐसा क्वेश्चंस रहता है वैसा क्वेश्चंस भी आता है, रूट, क्यूब रूट, ये सब जो होता है वो क्वेश्चंस भी आता है। फिर आपका इंग्लिश में आ जाते हैं, तो इंग्लिश में कॉम्प्रिहेंसिव पैसेज भी रहता है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं रहता है उसमें। वो कैप का मेन चीज़ हो जाता है कि सिनोनिम्स एंटोनिम्स वैसा क्वेश्चंस आ गया। फिर आपका ग्रामेटिकल एरर्स का क्वेश्चंस रहता है, अरेंज करने का क्वेश्चंस रहता है, तो इंग्लिश उतना टफ नहीं रहता है। आप अगर 10th तक ऑब्वियसली किए हुए हैं तो आप इंग्लिश निकाल लेंगे। मैथ्स का थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेना है, जो टॉपिक्स बताया मैं। फिर आपको लॉजिकल रीजनिंग से भी बेसिक क्वेश्चंस आ जाता है, मे बी ब्लड रिलेशंस का क्वेश्चंस आ जाए, तो आप उसका थोड़ा बहुत यूट्यूब से देखकर प्रैक्टिस कर लें। फिर आपका जनरल नॉलेज में कभी कभार आता है, किसी साल आता है किसी साल नहीं आता है, तो जनरल नॉलेज में किस टॉपिक से ज़्यादा आता है, मोस्टली बिजनेस से रिलेटेड आता है, जैसे कि कौन सा बैंक किसके साथ मर्ज हो गया, एक हो गया, जैसे कि पंजाब नेशनल बैंक हाल ही में 2-3 बैंक के साथ मर्ज होके एक बैंक बन गया है, फिर ओरिएंटल बैंक, ये सब मर्ज होके एक बैंक बन गया है, फिर कोई भी बिजनेस से रिलेटेड, जैसे रिलायंस कुछ फॉरेन इन्वेस्टमेंट लाया या जो भी है, ऐसा ऐसा क्वेश्चन जो बिजनेस से रिलेटेड होता है वो सब आता है। तो एंट्रेंस टेस्ट में यही कुछ रहता है, ज़्यादा टफ नहीं रहता, अगर आप थोड़ा बहुत भी प्रैक्टिस करते हैं तो वो आराम से क्लियर कर लेंगे, क्योंकि बाकी लोगों को पता नहीं रहता है जो आपका कंपटीशन में है, उन लोगों को, ज़्यादा लोगों को पता नहीं रहता, वो प्रैक्टिस करके नहीं आते हैं, तो आप थोड़ा बहुत भी प्रैक्टिस करते हैं तो आप आराम से क्लियर कर लेंगे। फिर आपका अगर एंट्रेंस टेस्ट क्लियर हो जाता है तो उसके बाद आपका जो लिस्ट आता है उसमें अगर आपका नाम है तो फिर आपको इंटरव्यू के लिए जाना होता है। तो इंटरव्यू क्लियर करना है तो सबसे पहले, अगर आप लड़के हैं, इफ़ यू आर बॉय, देन आप बीएड्स को सबसे पहले क्लीन कर लें, मूछ रख सकते हैं बट बीएड क्लीन कर लें, और आपको ऐसे भी कोर्स के दौरान भी आपको बीएड रखने का इजाज़त नहीं है, आपको सिर्फ बीबीए में आप बीएड्स नहीं रख सकते हैं, सेंट जेवियर्स कॉलेज में, और आपको फॉर्मल ड्रेस पहन के जाना होगा। नहीं जाते हो आप कितना भी अच्छा इंटरव्यू दो, अगर आप फॉर्मल ड्रेस पहन के नहीं जाते हो, बीएड्स रख के जाते हो, तो आपका नहीं होगा। इसलिए आप ध्यान रखें, बीएड्स हटा लें, फॉर्मल ड्रेस पहन कर जाएँ, फॉर्मल शूज़ पहन कर जाएँ, और उसके बाद आपको फिर इंटरव्यू में क्या क्या क्वेश्चंस आएगा वो मैं बता देता हूँ आपको। तो इंटरव्यू में सबसे पहले आप इंट्रोड्यूस योर सेल्फ या टेल मी अबाउट योर सेल्फ, ये तैयार कर ले, ठीक है। उसके बाद आपका जो भी क्वेश्चंस है इंटरव्यू में, वो आपका 11th 12th से रिलेटेड क्वेश्चंस ही मैक्सिमम पूछा जाता है, जिसमें आप ज़्यादा नंबर लाएँ उससे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछा जाएगा, 4 से 5 क्वेश्चन पूछा जाएगा। जैसे कि आप अगर कॉमर्स स्टूडेंट हैं तो आपका इकोनॉमिक्स, अकाउंट्स, बिजनेस स्टडीज़, जो भी आप 11th 12th में पढ़े हैं उससे रिलेटेड आएगा, जैसे बैलेंस शीट क्यों बनाते हैं, ट्रेड डिस्काउंट, कैश डिस्काउंट क्या होता है, तो इस टाइप का क्वेश्चंस जो होगा वहीं से पूछा जाएगा, लॉ ऑफ डिमांड क्या होता है, या फिर अगर आप साइंस से हैं और बीबीए कर रहे हैं तो वो भी आपसे पूछा जाएगा कि आप बीबीए क्यों करना चाहते हैं, आप तो साइंस बैकग्राउंड से हैं, तो इस टाइप के क्वेश्चंस को भी आप तैयार कर ले कि आप करना क्यों चाहते हैं, एक्चुअल आपका गोल क्या है, ये सब क्लियरली आप उसको आंसर्स को क्लियरली तैयार कर ले। तो आप तो अगर थोड़ा बहुत भी प्रैक्टिस कर लेते हैं, आप अपना पीछे का 11th 12th थोड़ा बहुत रिवाइज कर लेते हैं, और एंट्रेंस टेस्ट में आपका 10th तक का जो भी मैथ्स है इंग्लिश है वही सब आता है, अगर आप थोड़ा बहुत इसको प्रैक्टिस कर लेते हो तो आप आराम से क्लियर कर लेंगे, क्योंकि बाकी लोग उतना आपके जो कंपटीशन में रहते हैं वो आप प्रैक्टिस करके नहीं आते, तो आपका जो कंपटीशन है ज़्यादा नहीं रहता है। तो ऑल द बेस्ट, अगर आप फॉर्म भर चुके हैं तो आप थोड़ा बहुत तैयारी कर लीजिए, आराम से क्लियर कर लीजिएगा।